हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त सलाहकार रजनीश और स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल रजनीश का नमस्कार। RAJNEESH का NAMASCAR। दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों, आप जानते हैं कि मैं आपके लिए कोई ना कोई टेक्निकल वीडियो आपके लिए ले करके आता हूं। दोस्तों आज का मेरा टॉपिक है कि ब्रेक लेस इफेक्टिव, यानी ब्रेक कम क्यों लगते हैं। दोस्तों, यानी ब्रेक हम जब अप्लाई करते हैं, गाड़ी जब चला रहे होते हैं, तो ब्रेक हमारा कम क्यों लगता है। दोस्तों आज मैं आपको बताता हूं कि ब्रेक कम लगने के क्या क्या कारण हो सकते हैं। दोस्तों, एक तो आपकी कार का यदि ब्रेक पैड वियर हो गया होगा, यानी उसकी थिकनेस कम हो गई होगी, तो भी आपके कार के ब्रेक कम लगेंगे। दोस्तों, इसके अलावा आपके कार का जो डिस्क है, ब्रेक डिस्क, वो यदि रस्टेड होंगे तो भी ब्रेक कम लगेंगे। दोस्तों, इसके अलावा कैलिपर की जो पिन होती है वो यदि जाम होगा तो भी ब्रेक कम लगेंगे। इसके अलावा कैलिपर की जो पिस्टन होती है वो यदि जाम होंगे तो भी आपके ब्रेक कम लगेंगे। दोस्तों, और यदि आपने दोस्तों मार्केट से कोई ब्रेक पैड अपनी कार का रिप्लेस कराया है तो ये भी एक रीजन हो सकता है कि आपकी कार का ब्रेक उतना इफेक्टिव ना हो। कैलिपर की जो पिस्टन होती है उसके बूट यदि फट जाते हैं तो भी एक रीजन हो सकता है कि आपकी गाड़ी का ब्रेक ना लगे सही से। इसके अलावा दोस्तों, यदि मास्टर सिलेंडर, ब्रेक मास्टर सिलेंडर यदि फेलियर हो जाए तो ये भी एक रीजन हो सकता है। दोस्तों, इसके अलावा ब्रेक फ्लूइड, यदि आप अपने कार का ब्रेक फ्लूइड यदि जो सर्विस का शेड्यूल है उस पर आप चेंज नहीं करवाते हैं, यानी जब भी ब्रेक फ्लूइड रिप्लेस होने का जब भी शेड्यूल में आता है तो यदि आप टाइम से चेंज नहीं कराते हैं शेड्यूल पे, तो ये भी एक रीजन हो सकता है कि आपकी कार का ब्रेक लेस इफेक्टिव हो। इसके अलावा यदि वैक्यूम हॉज लीक हो जाए तो ये भी एक रीजन हो सकता है दोस्तों ब्रेक कम लगने के। इसके अलावा ब्रेक बूस्टर यदि आपके कार का लीक हो जाए तो ये भी एक रीजन हो सकता है दोस्तों कि आपकी गाड़ी का ब्रेक उतना इफेक्टिव ना हो। इसके अलावा एबीएस जो सिस्टम है उसका माल फंक्शन लाइट, यदि माल फंक्शन लाइट आ जाए जिसकी वजह से आपकी कार का ब्रेक लेस इफेक्टिव हो सकता है, क्योंकि सेंसर की खराबी होने से ये लाइट ग्लो करता है, ये भी एक रीजन हो सकता है कि आपकी कार का ब्रेक इफेक्टिव ना हो। यदि आपकी कार में ब्रेक जेडरिंग हो, ब्रेक जेडरिंग इन द सेंस कि जैसे आप गाड़ी चला रहे हैं 80, 90, 100 के स्पीड में और जैसे आप ब्रेक मारते हैं तो स्टीयरिंग व्हील कांपता है, यानी वाइब्रेशन करती है, तो ये भी एक रीजन हो सकता है कि आपकी कार का ब्रेक लेस इफेक्टिव हो। दोस्तों, मैंने कोशिश किया कि आपको ब्रेक लेस इफेक्टिव किन किन कारणों से होता है ये मैं आपके साथ साझा करूं, शेयर करूं, आपको बताऊं। तो आशा करता हूं दोस्तों कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छा लगा होगा। ऐसे आप मेरे साथ बने रहिए। इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें। और दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल रजनीश का नमस्कार। बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। आपका दिन शुभ हो।